हेलो, मैं प्रीति इजी टू कुक से। आज मैं आपको जन्माष्टमी के उपलक्ष्य में मेवा पाक बनाना बताऊंगी। इसमें हम आमतौर पर 5 मेवा लेते हैं, परंतु आप इससे ज़्यादा भी ले सकते हैं। इसके लिए मैंने ये मखाने लिए हैं एक बाउल में कोकोनट का पाउडर लिया है रेडीमेड, खोआ लिया है, किशमिश, खरबूजे की मींग यानी मस्कमेलन सीड्स, एक बाउल चीनी, करीब 250 ग्राम हमारी चीनी है, 8-10 बादाम है जिनको इस तरीके से काट लिया है हमने, थोड़ा सा इलायची पाउडर है। अब माइक्रोवेव सेव बाउल में पहले मखाने लेंगे हम, बहुत थोड़ा सा इसमें हम घी डालेंगे, उसको मिक्स कर लेंगे। माइक्रोवेव में बहुत आसानी से हम बना सकते हैं। अब इसको हम करीब 2 मिनट का टाइमर लगाएंगे। आप 1 से 2 मिनट के बीच में देखें। जब साथ ही अब हम इसी बाउल में कोकोनट पाउडर डालेंगे, मिंगी, बादाम, किशमिश, थोड़ा सा घी डाला, बहुत थोड़ा सा, क्योंकि ऑलरेडी हमारा जो बाउल है वो भी चिकना है। इसको अच्छे से मिक्स कर लेंगे और इसको भी हम माइक्रोवेव करेंगे। माइक्रोवेव हम 1-1 मिनट करके करेंगे, यानी अगर 2 मिनट भी हमें लगाना है तो पहले 1 मिनट देखें, क्योंकि कई बार वो जल्दी हो जाता है। इसमें मैंने 2 मिनट का टाइमर लगाया है। देखिए हमारा ये भुन गया है, बहुत अच्छा रोस्ट हुआ है, बिल्कुल जला नहीं है, क्योंकि रोस्ट करने से बहुत अच्छी इसमें फ्लेवर आते हैं और रोस्ट हमें ज़रूर करना चाहिए। अब इसमें जो हमने पहले से रोस्ट करके रखे थे, उनका हमने मिक्सी में पाउडर बना लिया है। बहुत ज़्यादा महीन पाउडर नहीं कराया है, थोड़ा सा इसमें मोटा ही हमने रखा है इसको। अब इसको भी इसमें मिक्स कर लेंगे। साथ ही इसमें इलायची पाउडर आप घर पर आसानी से बना कर रख सकते हैं, फिर आपको जब ज़रूरत हो इसको यूज़ कर सकते हैं। खोआ डाला, खोआ भी हमने घर पे ही बनाया हुआ है, मलाई से, माइक्रोवेव में ही बनाया हुआ खोआ है ये, जो आप मेरी लास्ट वीडियोस में देख सकते हैं कि हम किस तरीके से आसानी से कुल 3-4 दिन की मलाई से हम कितनी आसानी से खोआ माइक्रोवेव में बना सकते हैं। अब इसको हमने मिक्सर को अच्छे से मिक्स कर दिया, बाहर निकाल दिया, यानी मिक्सचर हमारा तैयार है ये। अब हम शुगर सिरप बनाएंगे, यानी चाशनी बनाएंगे। सेम बाउल में अब हम चाशनी बनाएंगे। पहले हमने इसमें चीनी डाली, बहुत थोड़ा सा हम इसमें पानी ऐड करेंगे, क्योंकि माइक्रोवेव में पानी और भी हमारा कम यूज़ होता है। अगर आप इतनी ही चाशनी को गैस पर बनाएंगे तो आपको थोड़ा सा पानी ज़्यादा डालना पड़ेगा। माइक्रोवेव में बहुत ही आसानी से बन जाता है, बिल्कुल जलने का डर नहीं रहता है। अब इसमें हमने टाइमर 3 मिनट का लगाया। 3 मिनट के बाद हम इसको चेक करेंगे, फिर 2 मिनट का लगाएंगे, यानी 5 मिनट का टाइमर हमारा लगा है। शुगर सिरप हमारा तैयार है, इसको हम देख लेंगे। हमें 2 तार की चाशनी चाहिए। पानी में भी हम चेक कर सकते हैं, डालने के बाद हमारी गोली सी बन जानी चाहिए। क्योंकि हमने इसमें खोए का इस्तेमाल करा है तो इसमें हमें 2 तार की चाशनी चाहिए, क्योंकि खोए में भी थोड़ा सा मॉइस्चर होता है। यानी 5 मिनट में आप देखिए हमारी चाशनी एकदम तैयार है, बहुत अच्छी चाशनी बनी है। अब इसमें हम तुरंत ही गरम गरम मिक्सचर को भी इसमें मिक्स कर देंगे। कभी कभी क्या होता है कि मिक्सचर हमारा ज़्यादा है, चाशनी थोड़ी बहुत कम रह जाती है, तो थोड़ा थोड़ा मिक्सचर हमें डालना चाहिए कि अच्छे से मिक्स हो जाए। देखिए सारा मिक्सचर हमारा अच्छे से मिक्स हो गया है। अब इसको हम पहले से जो मैंने एक प्लेट ली है उसको ऑयल लगा के, यानी घी लगा कर हमने इसको रखा हुआ है ग्रीस करके, ताकि वो जब हम पीसेस काटें तो वो चिपके नहीं। अब सारे मिक्सचर को हम इसमें पलट लेंगे। ये हम बहुत जल्दी करते हैं काम, ताकि एकदम से जम ना जाए। वैसे थोड़ा सा टाइम लेकर अगर हमारी बर्फ़ी जमती है 5 से 10 मिनट में, तब वो अच्छी जमती है, ताकि बाद में भी वो थोड़ा सॉफ्ट बनी रहे। अब इसको अच्छे से इस तरह से प्रेस कर देंगे और करीब 10 मिनट बाद हम इसको काटेंगे। आप अपने मनचाहे शेप के पीसीज में काट सकते हैं। देखिए कितनी आसानी से हमारे पीसीज कट रहे हैं। ये हमारी मेवा पाक बनकर तैयार है। इसे बनाइए, और अगर आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं करा है तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, ताकि आप मेरे सभी वीडियोस देख सकें। इसी तरह से मैंने धनिया पाक बनाया था लास्ट वीडियो में।